अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ आमना टावर 1 में। आज मैं आपको आमना टावर 1 का 3 बेड अपार्टमेंट विज़िट करवाने आया हूँ और साथ साथ आपको इसके कंस्ट्रक्शन वर्क की अपडेट देता चलूँ कि इस टाइम जो है कि टाइल वर्क स्टार्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं अपार्टमेंट्स में टाइल्स लग चुकी हैं, लॉबी में टाइल्स लग चुकी हैं, साथ ही जो है कि आपको स्टेयर्स पे भी टाइल्स नज़र आ रही होंगी। इसके बाद इसका जो है कि कलर वर्क स्टार्ट होगा और देख सकते हैं आप यहाँ पर जो है कि इलेक्ट्रिसिटी भी जो है कि कंप्लीट हो चुकी है। अच्छा नाज़रीन, जैसे ही अपार्टमेंट में एंटर होते हैं हमें लाउंज देखने को मिलता है। यहाँ पर ओपन किचन का स्पेस है और साथ में इसमें जो है कि 3 बेड हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड बेडरूम। अच्छा, हम इसका जो है कि फ़र्स्ट बेडरूम विज़िट करेंगे। जैसे ही हम जो है कि एंटर होते हैं हमें एक स्पेशियस रूम देखने को मिलता है और ये जी इसका अटैच बाथ आप देख सकते हैं, काफ़ी स्पेशियस बात है। अच्छा, इसके साथ देख सकते हैं ये वाला कलर जो है कि इसका फाइनल लुक में निकलेगा। आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत कलर जो है कि इस पर फाइनल किया जाएगा और ये इसका जो है कि फ्रंट व्यू आप देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा, बहुत ही आइकॉनिक व्यू है। टेरेस पे भी जो है कि यहाँ पर टाइल्स वगैरह इंस्टॉल कर दी गई हैं। अच्छा, ये आप देखें अली स्क्वायर और ये G+8 ग्रैंड जामिया मॉस्क, दुनिया की तीसरी बड़ी मस्जिद। अभी तो मैं सेकंड फ्लोर पे हूँ, ऊपर जाऊँगा तो आपको बहुत ही प्रीमियम जो है कि लुक देखने को मिलेगा। अच्छा, ये जी आपका फ्रंट पे जो है कि बेरिया हाइट्स पे आ जाता है और फ्लैग पॉल बहुत ही प्राइम लोकेशन पर जो है ना ये लोकेटेड है टावर। अच्छा जी, अब इसके जो है कि हम सेकंड बेड की तरफ चलेंगे। ये जी इसका सेकंड बेडरूम है और सेम वही आपको व्यू देखने को मिलेगा जो वहाँ से देखने को मिल रहा था। अब जो इसके हम जो है कि इसके अटैच बाथ में चलते हैं। ये जी इसका अटैच बाथ है और ये जी इसका थर्ड बेडरूम, ये आप देख सकते हैं और ये जी इसका अटैच बाथ है। साथ साथ बाथरूम में भी टाइल्स इंस्टॉल कर दी गई हैं। नाज़रीन, अगर तो आप ये अपार्टमेंट बाय करना चाह रहे हैं मेरे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।